देवी पूज्य पद कमल तुम्हारे, रामा सुर नर मुनि सब होय सुखारे। सिय रामा सुनि सुमरत सुर गुर कहो, भल तुम्हार बड़ भाग। सकल सुमंगल मूल जग, भरत चरण अनुरागु। देवताओं का मत सुनकर देवगुरु बृहस्पति ने कहा, अच्छा विचार किया। तुम्हारे बड़े भाग्य है। भरत जी के चरणों का प्रेम जगत में समस्त शुभ मंगलों का मूल है। सीतापति सेवक सेवकाई, कामधेनु सय सरिस सुहाई। भरत भगत तुमरे मन आई, तजौ सोच विधि बात बनाई। सीतानाथ श्री रामचंद्र जी के सेवक की सेवा सैकड़ों कामधेनुओं के समान सुंदर है। तुम्हारे मन में भरत जी की भक्ति आई है, तो अब सोच छोड़ दो, विधाता ने बात बना दी। देखूं देवपति भरत प्रभाऊ, सहज सुभाय विवश रघुराऊ। मन थिर करहूँ देव डरु नाहि, अबर तय जान राम पछताई। हे देवराज, भरत जी का प्रभाव तो देखो। श्री रघुनाथ जी सहज स्वभाव से ही उनके पूर्ण रूप से बस में हैं। देवताओं भरत जी को श्री रामचंद्र जी की परछाई की बात उनका अनुसरण करने वाला बनकर मन स्थित करो, डर की बात नहीं है। सुनि सुरगर सुर सम्मत सोचू, अंतर जामी प्रभु सकूचू। निज सिर भारु धरत जिय जाना, करत कोट विधि उर अनुमाना। देव गुरु बृहस्पति जी और देवताओं की सम्मत आपका विचार और उसका सोच सुनकर अंतर्मयी प्रभु श्री रामचंद्र जी को संकोच हुआ। भरत जी ने अपने मन में सब बोझ अपने ही सिर जाना और वे हृदय में करोड़ों अनेकों प्रकार के अनुमान विचार करने लगे। करे विचार मन दीन ठीका, राम रजायस आपन नीका। निज पन तज राख्यो पनु मोरा, छोहु सनेहु कीन नहीं थोरा। सब तरह से विचार करके अंत में उन्होंने मन में यही निश्चय किया कि श्री रामचंद्र जी की आज्ञा में ही अपना कल्याण है। उन्होंने अपना प्रण छोड़कर मेरा प्रण रखा। ये कुछ कम कृपा और स्नेह नहीं किया, अर्थात अत्यंत ही अनुग्रह और स्नेह किया। देवी पूज्य पद कमल तुम्हारे, रामा सुर नर मुनि सब होय सुखारे। सिय रामा कीन अनुग्रह अमित यति, सब विधि सीतानाथ। कर प्रणाम बोले भरतु, जोर जलज जुगहात। श्री जानकी नाथ जी ने सब प्रकार से मुझ पर अत्यंत अपार अनुग्रह किया। तदंतर भरत जी दोनों कर कमलों को जोड़कर प्रणाम करके बोले, कहो कहाओ कायब स्वामी, कृपा अम्बुनिधि अंतर जामी। गुरु प्रसन्न साहिब अनुकूला, मिटी मलिन मन कल्पित सूला। हे स्वामी, हे कृपा के समुद्र, हे अंतर्यामी, अब मैं अधिक क्या कहूँ और क्या कहूँ। गुरु महाराज को प्रसन्न और स्वामी को अनुकूल जानकर मेरे मलिन मन की कल्पित पीड़ा मिट गई। अब डर डर हूँ न सोच समूले, रबिन न दोष देव दिस भूले। मोर अभाग मात कुटलाई, अविध गति विषम काल कठिनाई। मैं मिथ्या डर से ही डर गया था, मेरे सोच की जड़ ही न थी। दिशा भूल जाने पर हे देव, सूर्य का दोष नहीं है, मेरा दुर्भाग्य माता की कुटिलता, विधाता की टेढ़ी चाल और काल की कठिनता है। पाव रूप सब मिल मोहि माला घाला, पाव रूप सब मिल मोहि घाला।
पनत पालपन आपन पाला। यह नहीं रीत न राउरी होई, लोक कहूँ वेद विदित नहीं गोई। इन सब ने मिलकर पैर रोप कर अर्पण करके मुझे नष्ट कर दिया था, परंतु शरणागत के रक्षक आपने अपना शरणागत की रक्षा का प्रण निभाया, मुझे बचा लिया। ये आपकी कोई नई रीत नहीं है, ये लोक और वेदों में प्रकट छिपी नहीं है। जगुअन भल भल एक गोसाई, कहीं होय भल कासु भलाई। देव देव तरु सरस सुभाऊ, सन्मुख विमुख न काहुँ काऊ। सारा जगत बुरा करने वाला हो, किंतु हे स्वामी केवल एक आप ही भले अनुकूल हो, तो फिर कहिए किसकी भलाई से भला हो सकता है। हे देव, आपका स्वभाव कल वृक्ष के समान है और न कभी किसी के सम्मुख अनुकूल है, न विमुख प्रतिकूल है। ते भी पूज्य पद कमल तुम्हारे रामा, सुर नर मुनि सब होय सुखारे सिया रामा। जाय निकट पहचाने तरु, छाह समन सब सोत। मागत अभिमत पाव जग, राव रंक बल सोत। उस वृक्ष कल वृक्ष को पहचान कर जो उसके पास जाए, तो उसकी छाया ही सारी चिंताओं का नाश करने वाली है। राजा रंक भले बुरे जगत में सभी उससे मांगते ही मन चाही वस्तु पाते हैं। लखी सभी विधि गुरु स्वामी सनेहु, मिटहु क्षोभ नहीं मन संदेहु। अब करुणा कर की जय सोई, जनहित प्रभु चित क्षोभ न होई। गुरु और स्वामी का सब प्रकार से स्नेह देखकर मेरा क्षोभ मिट गया, मन में कुछ भी संदेह नहीं रहा। हे दया की खान, अब वही कीजिए जिससे दास के लिए प्रभु के चित्त में क्षोभ किसी प्रकार का विचार न हो। सो सेवकु साहिब ही सकोची, निज हित चहे तासुमति पोची। सेवक हित साहिब सेवकाई, करे सकल शुभ सुख लोक बिहाई। करे सकल सुख लोभ बिहाई। जो सेवक स्वामी को संकोच में डालकर अपना भला चाहता है, उसकी बुद्धि नीच है। सेवक का हित तो इसी में है कि वो समस्त दुखों और लोभों को छोड़कर स्वामी की सेवा ही करे। स्वार्थ नाथ फिरे सब ही का, किए रजाय कोट विदिनी का। ये स्वार्थ परमारथ सारू, सकल सुखत फल सुगत सिंगारू। हे नाथ, आपके लौटने में सभी का स्वार्थ है और आपकी आज्ञा पालन करने में करोड़ों प्रकार से कल्याण है। यही स्वार्थ और परमार्थ का सार निचोड़ है, समस्त पुण्यों का फल और संपूर्ण शुभ गतियों का श्रृंगार है। देव एक बिनती सुन मोरी, उचित होय तस करब बहोरी। तिलक समाज साज सब आना, करें सुफल प्रभु जो मनुमाना। हे देव, आप मेरी एक विनती सुनकर फिर जैसा उचित हो वैसा कीजिए। राज तिलक की सब सामग्री सजा कर लाई गई है, जो प्रभु का मन माने तो उसे सफल कीजिए, उसका उपयोग कीजिए। देवी पूज्य पद कमल तुम्हारे रामा, सुर नर मुनि सब होय सुखारे सिया रामा। सांझ पठई मोह बन की जय सभय सनाथ, ना तरु फेरे बंद दो, नाथ चलो मैं साथ। छोटे भाई सद्धन समेत मुझे वन में भेज दीजिए और अयोध्या लौटकर सबको सनाथ कीजिए। नहीं तो किसी तरह भी यदि आप अयोध्या जाने को तैयार न हो, तो हे नाथ, लक्ष्मण और सद्धन दोनों भाइयों को लौटा दीजिए और मैं आपके साथ चलूं। नत रहु जाहि बन तीनहु भाई, बहुर सिय सहित रघुराई। जेहि विध प्रभु प्रसन्न मन होई, करुणा सागर की जहि सोई। अथवा हम तीनों भाई वन चले जाएं और
हे रघुनाथ जी, आप श्री सीता सहित अयोध्या को लौट जाइए। हे दया सागर, जिस प्रकार से प्रभु मन प्रसन्न हो वही कीजिए। देव दीन सब मोहे अभारू, मोरे नीत न धर्म विचारू। कहूँ बचन सब स्वार्थ हेतु, रहत न आरत के चित चेतु। हे देव, आपके सारा भार जिम्मेदारी मुझ पर रख दिया, पर मुझे में ना तो नीत का विचार है और ना धर्म का। मैं तो अपने स्वार्थ के लिए सब बातें कह रहा हूँ। आर्त दुखी मनुष्य के चित्त में चेत विवेक नहीं रहता। उतरहु देव सुनि स्वामी रजाई, सो सेवक लखिला जल जाई। असमय अवगुण उदत अगाधु, स्वामी स्नेह सराहत साधु। स्वामी की आज्ञा सुनकर जो उत्तर दे, ऐसे सेवक को देखकर लज्जा भी लजा जाती है। मैं अवगुणों का ऐसा अथाह समुद्र हूँ कि गुण प्रभु को उत्तर दे रहा हूँ, किंतु स्वामी आप स्नेह बस साधु कहकर मुझे सराहते हैं। अब कृपाल मोहि सो मत भावा, सकुच स्वामी मन जाय न पावा। प्रभु पद शपथ कहो सति भाऊ, जग मंगल हित एक उपाऊ। हे कृपाल, अब तो वही मत मुझे भाता है जिसमें स्वामी का मन संकोच ना पावे। प्रभु के चरणों की शपथ है, मैं सत्य भाव से कहता हूँ, जगत के कल्याण के लिए यही उपाय है।